हेलो दोस्तों, तो आज हमने लाया है आपके लिए ये मॉन्स्टर ट्रक। और जो कि आप देख रहे हैं कि बहुत बढ़िया तरीके से इसमें टायर्स और सारी तरीके की बिल्ड क्वालिटी है। तो आप देख सकते हैं इसमें एक ये सस्पेंशन का किट भी लगा है, जिससे ये कहीं पे भी अच्छी तरीके से चल सकता है। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया टायर्स है इसमें। इसकी बिल्ड क्वालिटी आप देख सकते हैं। आपको नज़दीक से दिखाना चाहता हूँ मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी, देखिए। और इसमें एक अच्छी चीज़ ये है कि इसमें एक स्प्रिंग सिस्टम आता है, जिसमें आप प्रेस करके इसको छोड़ेंगे तो इसकी व्हील्स घूमती रहती है। तो एक देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके की बिल्ड क्वालिटी है इस चीज़ की। और इसमें आप देखते हो सस्पेंशन में आपको दिखाना चाहता हूँ, इसमें एक स्प्रिंग सस्पेंशन है। और आगे आप देख सकते हैं इसकी कुछ वीडियोस हमने निकाली है।